अनथक कोशिशों के बाद भी अगर आपका रिश्ता नहीं हो पा रहा है, आपके माँ बाप बहुत कोशिशें कर रहे हैं, जिसके बाद भी कोई बात नहीं बन रही है, रिश्ते आते हैं पर बात नहीं बनती है, जबकि आप तालीम याफ्ता भी हैं, हर चीज़ है पर बात नहीं बन पा रही है, तो आपने ये वजीफ़ा करना है। 3 दिन लगातार आप ये वजीफ़ा करेंगी और इंशाल्लाह 6 महीने के अंदर अंदर आपकी बात पक्की हो जाएगी। अगर आप ये वजीफ़ा जानना चाहते हैं तो कमेंट में वजीफ़ा लिख के शेयर करें।